ਜਿਵੇਂ ਕਿ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਕਿ ਕਰੋਨਾ ਮਹਾਮਾਰੀ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਵੱਧਦੀ ਪਈ ਹੈਗੀ ਤੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਆਰਥਿਕ ਦਿੱਕਤਾਂ ਦਾ ਬਹੁਤ ਸਾਹਮਣਾ ਕਰਨਾ ਪੈ ਰਿਹਾ ਤੇ ਸਿਚੁਏਸ਼ਨ ਇਦਾਂ ਦੀ ਕ੍ਰਿਟੀਕਲ ਹੋ ਗਈ ਕਿ ਵੀ ਕੋਈ ਵੀ ਆਪਣਿਆਂ ਦਾ ਸਾਥ ਵੀ ਨਹੀਂ ਦੇ ਰਿਹਾ ਹੈਗਾ ਨਾ ਹੀ ਦੇ ਪਾ ਰਿਹਾ ਸਿਚੁਏਸ਼ਨ ਨੂੰ ਦੇਖਦੇ ਹੋਏ ਇੱਥੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀਆਂ ਅਲੱਗ ਅਲੱਗ ਐਨ ਜੀ ਓ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਹੈਗੀ ਉਹ ਕਰੋਨਾ ਪੇਸ਼ੈਂਟਾਂ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਕਿ ਹੈਲਪ ਕਰਦੀ ਪਈ ਹੈਗੀ ਕਿਸੇ ਨਾ ਕਿਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਭਾਵੇਂ ਖੂਨਦਾਨ ਕਰਕੇ ਭਾਵੇਂ ਕਿਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੋਰ ਹੈਲਪ ਕਰਕੇ ਸਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਇੱਕ ਇੱਦਾਂ ਜਾਣਿਆ ਮਾਨਿਆ ਹੋਟਲ ਹੈ ਜੋ ਕਿ ਇੱਕ ਫ੍ਰੀ ਸੇਵਾ ਦੇ ਰਹੀ ਹੈਗੀ ਕਰੋਨਾ ਪੇਸ਼ੈਂਟਾਂ ਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਕਿ ਹੈ ਫ੍ਰੀ 'ਚ ਖਾਣਾ ਵੈਲਡ ਕਰਵਾ ਰਹੀ ਹੈਗੀ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਘਰ ਦਾ ਜਾ ਕੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਖਾਣਾ ਖੁਣਾ ਦੇ ਰਹੀ ਹੈਗੀ ਤੁਸੀਂ ਹੋਟਲ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋਗੇ ਕਿ ਹੋਟਲ ਹੈ ਬਿਨਾਂ ਨਫ਼ਾ ਨੁਕਸਾਨ ਸਮਝੇ ਇਹ ਸਭ ਕੰਮ ਕਰ ਰਹੇ ਹੈਗੇ ਤਾਂ ਕਿ ਲੋਕਾਂ ਦਾ ਭਲਾਈ ਹੋ ਸਕੇ ਤਾਂ ਕਿ ਇਸ ਟਾਈਮ ਜਿਹੜੇ ਸਿਚੁਏਸ਼ਨ ਚੱਲੀ ਵੀ ਗਈ ਕਰੋਨਾ ਦੀ ਉਹਨੂੰ ਹੈਂਡਲ ਕੀਤਾ ਜਾਵੇ ਅਤੇ ਇੱਕ ਦੂਜੇ ਦਾ ਸਾਥ ਦਿੱਤਾ ਜਾਵੇ ਆਪਾਂ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਇਸ ਹੋਟਲ ਦੀ ਮੈਨੇਜਰ ਰਿੰਮੀ ਜੀ ਦੇ ਨਾਲ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਉਪਰਾਲਾ ਕੀਤਾ ਗਾ ਇਹਦੇ ਪਿੱਛੇ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਕੀ ਮਨਸੂਬਾ ਸੀਗਾ ਮਤਲਬ ਕੀ ਸੋਚ ਕੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇਹ ਕੰਮ ਕੀਤਾ ਜਿਹੜਾ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਉਪਰਾਲਾ ਕੀਤਾ ਹੈਗਾ ਕਰੋਨਾ ਪੇਸ਼ੈਂਟਾਂ ਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਖਾਣਾ ਦੇ ਰਹੇ ਹੈਗੇ ਉਹ ਮਤਲਬ ਕੀ ਸੋਚ ਕੇ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਪਹਿਲ ਕੀਤੀ ਹੈਗੀ ਮੈਮ ਐਕਚੁਅਲੀ ਅੱਜ ਕੀ ਡੇਟ ਤੇ ਲੋਕ ਬਹੁਤ ਪੈਨਿਕ ਹੈ ਔਰ ਡਿਊ ਟੂ ਕੋਵਿਡ ਲੋਕ ਨਾ ਖਾਣਾ ਨਹੀਂ ਬਣਾ ਪਾ ਰਹੇ ਥੇ ਮਿਸਟਰ ਐਮ ਪੀ ਐਸ ਚਾਵਲਾ ਜੀ ਨੇ ਇਹ ਡਿਸਾਈਡ ਕੀਆ ਆਪਣੀ ਫੈਮਿਲੀ ਕੇ ਸਾਥ ਕਿ ਲੋਕ ਬਹੁਤ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਥੇ ਲੋਕੋ ਕੋ ਖਾਣਾ ਜੋ ਜਿਨਕੀ ਪੂਰੀ ਪੂਰੀ ਫੈਮਿਲੀਜ ਆਈਸੋਲੇਟਿਡ ਥੀ ਉਨਕੋ ਖਾਣਾ ਬਣਾਉਣ ਮੇਂ ਬਹੁਤ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਹੋ ਰਹੀ ਥੀ ਤੋ ਹਮਨੇ ਕਿਆ ਕੀਆ ਕਿ ਵੀ ਵਿਲ ਜਸਟ ਸਿਟ ਟੁਗੇਦਰ ਐਂਡ ਹਮਨੇ ਡਿਸਕਸ ਕੀਆ ਹਮਨੇ ਡਿਸਕਸ ਕਰਨੇ ਕੇ ਬਾਅਦ ਹਮਨੇ ਇਹ ਇਨੀਸ਼ੀਏਟਿਵ 20th ਆਫ ਅਪ੍ਰੈਲ ਸੇ ਇਮੀਡੀਏਟਲੀ ਕੀਆ ਔਰ ਹਮੇ ਬਹੁਤ ਅੱਛਾ ਰਿਸਪਾਂਸ ਆਇਆ ਹਮਨੇ ਸੋਸ਼ਲ ਮੀਡੀਆ ਪੇ ਇੱਕ ਮੈਸੇਜ ਬਣਾ ਕੇ ਵਾਇਰਲ ਕੀਆ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਵਾਇਰਲ ਹੋ ਗਿਆ ਬਹੁਤ ਅੱਛਾ ਰਿਸਪਾਂਸ ਆਇਆ ਫਸਟ ਡੇ ਹਮਨੇ 200 ਬੋਕਸਿਸ ਲੰਚ ਮੇਂ ਔਰ 200 ਡਿਨਰ ਮੇਂ ਕੀਏ ਐਂਡ ਐਵਰੀ ਡੇ 100 50 80 ਐਡ ਆਨ ਹੋਤੇ ਗਏ ਆਜ ਕੀ ਡੇਟ ਪੇ ਟਿਲ ਕੱਲ ਤੱਕ ਹਮਨੇ 415 ਬੋਕਸਿਸ ਲੰਚ ਮੇਂ ਐਂਡ ਅਪਰੋਕਸੀਮੇਟਲੀ ਇਤਨਾ ਹੀ ਡਿਨਰ ਮੇਂ ਦੀਆ ਹੈ ਤੋ ਮੈਮ ਖਾਣਾ ਬਣਾਤੇ ਵਕਤ ਕਿਆ ਕਿਸੇ ਦਿੱਕਤ ਦਾ ਸਾਹਮਣਾ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ ਪੜਦਾ ਜੈਸੇ ਕਿ ਕਰੋਨਾ ਹੈ ਸਭ ਡਰ ਰਹੇ ਹੈ ਤੋ ਐਸਾ ਕੁਛ ਡਰ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਜੈਸੇ ਆਪਕੇ ਮੈਸ ਮੇਂ ਬਣਾ ਰਹੇ ਹੈ ਖਾਣਾ ਉਨਕੋ ਡਰ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦਾ मैम ऐसा कुछ नहीं है सी सब एवरीबडी हैज टू फॉलो द प्रोटोकॉल्स सबको पता है सोशल डिस्टेंसेस करके खाना बना रहे हैं एंड मोर ओवर हमारे खुद के डिलीवरीज हमारे जो स्टाफ है वो डिलीवरी करने जाता है वो उनके घर के नीचे ड्रॉप करता है और उनको कॉल करता है एंड दे विल कलेक्ट इट और सेकेंड थिंग हमारे को ये जो मैसेज हमने वायरल किया था हम चाहते कि नीडी को ही खाना जाए बिकॉज आपको पता है जब किसी को पता चलता है फ्री ऑफ कॉस्ट खाना है तो एवरीबडी कॉल एंड मैम खाना दे दो ये कुछ हम सोचते हैं कि एक नीडी जिसको इस वक्त जरूरत है इसी को ही खाना मिलना चाहिए की प्रोसीजर की है कि मैं पता लगता है उनकी भी कोरोना पेशेंट है या कि मैं किवे पता लगता है मैम उसका ये रीजन है कि वो हमारे को जब कॉल करते हैं हम उनको मैसेज करते हैं कि काइंडली सेंड योर रिपोर्ट्स अगर सपोज कोई 5 लोग हैं 2 लोग हैं तो वो अपनी रिपोर्ट सेंड करते हैं देन वी विल फॉरवर्ड टू आवर टीम हम अपनी टीम को फॉरवर्ड कर देते हैं कितने बॉक्सेस रेडी कर दो देन वी विल डिलीवर देयर डोर स्टेप्स ਤੇ ਮੈਮ ਇਹ ਜਿਵੇਂ ਹੁਣ ਖਾਣਾ ਖੁਣਾ ਬਣਦਾ ਗਾ ਤੇ ਮਤਲਬ ਇਹਨੂੰ ਇੰਤਜ਼ਾਮ ਕਰਨੇ ਵਾਸਤੇ ਸਬਜ਼ੀ ਵਗੈਰਾ ਲਾਈਕ ਉਹ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਤੁਸੀਂ ਮੈਨੇਜ ਕਰਦੇ ਹੈਗੇ ਫਿਰ ਮੈਮ ਇਹ ਹਮ ਖੁਦ ਹੀ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਮਿਸਟਰ ਚਾਵਲਾ ਹਮ ਖੁਦ ਮੈਨੇਜ ਕਰਤੇ ਹੈ ਹਮਨੇ ਹਮਾਰੇ ਵੈਂਡਰਸ ਹੋਤੇ ਹੈ और हम क्या बोलते हैं उनको रोज का डेली का हम उनको बता देते हैं कि जैसे हमारे को तो काफी सारा राशन बैकअप पे है हमारे पास एंड मोर ओवर अभी हमारे को कुछ लोगों ने हेल्प भी करी है हमारे को काफी लोग जैसे अपनी तरफ से जैसे खुशी से कहते हैं हम राशन देना चाहते हैं कुछ लोग बोलते पैसे देना चाहते हैं तो वो हमारे को हेल्प कर रहे हैं तो ऐसा नहीं है कि किसी ने हमें नहीं किया इवन एडमिनिस्ट्रेशन का भी ये नहीं है ही दे आर नोन एंड दे आर वेरी हैप्पी कि हम अच्छा इनिशिएटिव लिए इवन नो दीज डेज हमें सबको उठ के एक दूसरे का हेल्प करना चाहिए क्योंकि इस टाइम पे अगर हम हेल्प नहीं करेंगे तो कौन करेगा ऐसी सिचुएशन तो किसी पे भी नहीं आनी चाहिए तो वी आर लाइक हमने अपनी पूरी टीम को ये बोला वी आर लाइक अ फैमिली एंड वी आर ऑलवेज स्टैंड फॉर द पीपल लाइक हमें हमेशा लोगों के लिए खड़े रहना चाहिए यूनिटी की तरह बिकॉज अभी हम हेल्प करेंगे आगे
हमें देख के 10 लोग और खड़े हो जाएंगे। और मैं सबको यही एक मैसेज देना चाहती हूँ कि एज ए ह्यूमैनिटी सबके लिए, सबको एक इंसान को एक दूसरे की हेल्प करनी चाहिए। वैसे क्वांटिटी से कितने तो राशन लग जाता है, कितनी प्लेटा का ऑर्डर आता है तुम जिवें मैम एक दिन च पर डे च? मैम पर डे में मैंने आपको बताया कि जैसे 400 जाती है लंच में, 400 इतना जाती है, तो अप्रोक्सीमेटली राशन, ये तो मैं एग्जैक्टली मुझे इतना पता नहीं है कितना लगता है कितना नहीं, बट ये है कि हमारा रब की जब तक मेहर है हम तब तक ये लंगर जो है देते रहेंगे, फ्री ऑफ कॉस्ट लोगों को सेवा करते रहेंगे। मैम जिवें कि हुण कोरोना हैगा तां व्यापार वगैरह सारा कुछ जिहड़ा हैगा ठप हो गया, ते आ वी इक रेस्टोरेंट है इत्थे सैलरीआं वगैरह वी कटणी सारा कुछ, तुसीं जिहड़ा खाना प्रोवाइड कर रहे फ्री कर रहे जी, ते किवें लगदा फिर तुहानूं सिचुएशन? कदी इदां नहीं लगदा कि वी नहीं छोड़ना चाहीदा हुण, कि वी आर्थिक हालत तंगी हो रही जी, पैसे की कमी आ रही, इदां कुछ इदां कदी फील नहीं आया? मैम ये तो लास्ट 1 ईयर से हॉस्पिटैलिटी इंडस्ट्री की सिचुएशन ही ऐसी है, बट ये तो गवर्नमेंट को भी देखना चाहिए कि हमारे को इतनी प्रॉब्लम्स हैं सारे, कैसे सैलरीज देनी है, कैसे मैनेज करना है। बट हाँ, बीइंग अ ह्यूमन बीइंग हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि एक इंसानियत नाम की भी कोई चीज़ होती है कि किसी को हेल्प करना इज़ नॉट अ बैड थिंग। तो हमें, अगर हमारी मैनेजमेंट हमारे साथ है तो हमारा भी फर्ज है, एज ए वी आर अ टीम मेंबर, हम एक फैमिली की तरह। मिस्टर चावला के साथ आई एम ऑलवेज सपोर्टिव हिम एंड ही इज अ वेरी गुड पर्सनैलिटी, वो हमेशा हेल्प करते हैं। वो बल्कि ये नहीं है कि खाना कर रहे हैं, वो ऑक्सीजन हो गया ऑक्सीमीटर हो गया, एम्बुलेंस, किसी चीज़ की भी हेल्प है, वी आर ऑलवेज रेडी फॉर देम। मिस्टर चावला ऑलवेज हेल्प टू अदर्स। ਜਿਹੜਾ ਕੰਮ ਸਰਕਾਰਾਂ ਨੂੰ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ ਸੀਗਾ ਉਹ ਤੁਸੀਂ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਿੱਦਾਂ ਲੱਗਦਾ ਉਹ, ਮਤਲਬ ਕਿੱਦਾਂ ਫੀਲ ਆਉਂਦਾ ਫਿਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ? ਮੈਮ ਐਸਾ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਮਤਲਬ ਕਿ ਜੋ ਸਰਕਾਰ ਹੈ ਉਹ ਆਪਣੀ ਜਗ੍ਹਾ ਕਰ ਰਹੀ ਹੈ, ਉਨਕੇ ਨੌਲੇਜ ਮੇ ਹੈ, ਔਰ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਹਮੇਂ ਅਪਰੀਸ਼ੀਏਟ ਵੀ ਕੀਆ ਹੈ, ਤੋ ਹਮ ਜੋ ਵੀ ਕਰ ਰਹੇ ਹੈ, ਹਮੇਂ ਜੋ ਲੱਗਤਾ ਹੈ, ਹਮੇਂ ਜੋ ਲੱਗਤਾ ਹੈ ਕਿ ਹਮੇਂ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਏ, ਬੀਇੰਗ ਅ ਹਿਊਮੈਨਿਟੀ, ਬੀਇੰਗ ਅ ਹਿਊਮਨ ਬੀਇੰਗ, ਵੀ ਆਰ ਡੂਇੰਗ ਦੈਟ ਸੇਵਾ ਫੋਰ ਟੂ ਐਵਰੀਵਨ, ਬਟ ਵੀ ਆਰ ਓਨਲੀ ਡੂਇੰਗ ਦਿਸ ਇਨ ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ। ਓਕੇ ਹਾਂਜੀ मैम, जिन्हां तक तुहाडी गल्लां नहीं गई हुई हैगी, जिवें कि तुसीं इह उपराला कर रहे हैगे, फ्री खाना वगैरह दे रहे हैगे कोरोना पेशेंटां नूं, उहनां नूं ओह किवें तुहानूं टाई अप करोगे, किस तरह टाइप कर सकदे तुहानूं? मैम मैं आपको नंबर शेयर करती हूँ, 8872779700, इस पर वो कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, आइदर मैसेज भी कर सकते हैं, एंड अनदर नंबर है 9915711444। और ये वही लोगों के लिए जो अपने घर पे होम आइसोलेटेड है, उनके लिए प्रॉब्लम्स हो रही है, ये हमने उनके लिए सेवा शुरू करी है चंडीगढ़ में। नहीं, चंडीगढ़ के अलावा कहीं और भी आगे सोच रहे हो कि ऐसे जीरकपुर या ऐसे नजदीक कुछ ऐसा है अभी? अभी ऐसा कुछ प्लान नहीं है, बट अगर ऐसा हमें रब मेहर करेगा या कुछ हेल्प का होगा तो वी विल डेफिनेटली इन फ्यूचर कुछ प्लान करेंगे। अभी एज सच हमने कोई इस सच का प्लान नहीं किया, बट और भी बहुत सारे एनजीओ हैं, जैसे पंचकुला में है, मोहाली में है, वो भी लोग कर रहे हैं, हमें देख के काफी लोगों ने शुरू कर दिया है। मैम तुसी लोगों को की मैसेज देंगे, जिवें कि क्रिटिकल सिचुएशन हो रही है कि कोरोना दी, हल्ले भी लोग की समझ नहीं रहे गे, इमरजेंसी हो या जरूरत है तभी जाइए, प्लीज मास्क डालिए, सोशल डिस्टेंस मेंटेन करिए, अनटिल अनलेस डू नॉट गो आउटसाइड। आप देखो यंगस्टर्स को तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, उनको होगा बच जाएंगे, बट यू विल क्रिएट दिस प्रॉब्लम टू योर फैमिली, योर सीनियर सिटीजन, आप अपने पेरेंट्स के लिए प्रॉब्लम क्रिएट कर रहे हैं, सो दैट इज बेटर टू स्टे होम। आपको देखो, अगर अभी आप ठीक हो जाओगे, कहते हैं ना जिंदगी है तो सब कुछ है, अगर अभी आप ठीक हो जाएंगे, जब ये एक चेन ब्रेक हो जाएगी, प्रॉब्लम सॉरी रिजॉल्व हो जाएगी, तो वी आर लाइक हम आजाद है, फिर हम कुछ भी कर सकते हैं। बट लोगों को अगर ये चीज समझना बहुत जरूरी है, जो लोग नहीं समझ रहे आज के डेट पर, ये प्रॉब्लम क्रिएट हो रही है।